एक शानदार एक्सरसाइज है। आप अपने पैरों पर एड़ी वाले हिस्से पर मालिश करते हैं तो इससे आपको खांसी में तत्काल लाभ मिलेगा। यदि आपको खांसी बहुत आ रही है और आपको तत्काल आराम चाहिए तो एड़ी के हिस्स वाले हिस्से को अपने अंगूठे से मालिश कीजिए थोड़ी देर, मुश्किल से 30 सेकंड दोनों एड़ी पर, तो आपको तुरंत आराम मिलेगा। ट्राई कीजिए, देखिए। थैंक यू।